बाइक की चैन से कट कट की आवाज़ आए तो क्या करें। तो बने रहिए हमारी वीडियो में। और ये बाइक है हमारे पास और इसकी चैन भी टाइट है। यहाँ से देख रहे होंगे, यहाँ पे होती है इस निशान पर, तो चैन टाइट है। अगर नीचे की साइड में यहाँ होती तो ढीली होती, लेकिन टाइट है फिर भी आवाज़ कर रही है ये। तो इस रीज़न में हम बताएंगे कि क्या करें। चैन टाइट है फिर भी आवाज़ कर रही है। तो सबसे पहले आपको ये वाला कवर खोल लेना है यहाँ से, और 8 नंबर की गोटी से ये खुल जाएगा। 2 बोल्ट लगे हुए होते हैं इसमें, दोनों को खोल लेना है। और करना क्या है वो हम बताएंगे। तो पहले आपको पूरी चैन चेक कर लेना है कि ताकि कहीं से कड़िया इसका टूटा हुआ तो नहीं है। अगर कड़िया टूटा हुआ होगा फिर भी आवाज़ करेगा। तो इस तरीके से पूरी चैन चला के देख लेनी है आपके लिए। और कटा हुआ भी नहीं है इस पैकेट ठीक है। और लॉक भी चेक कर लेना है, लॉक भी ठीक है लगा हुआ है इसमें। तो पहले हम इसकी आवाज़ सुनाते हैं आपके लिए। पहिए चला लेंगे और इस तरीके से आवाज़ आपको दिखाई दे रही होगी। एक बार और चेक कराते हैं। कुछ इस तरीके से आवाज़ आ रही है इसमें, कट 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 इस तरीके की। तो आपके लिए एक पुरानी सिरिंज ले लेना है और इसके अंदर इंजन ऑयल भरा हुआ है पुराना, जो हम सर्विस कराते हैं तो इंजन में से निकलता है, वो ऑयल भरा हुआ है इसके अंदर। और सिरिंज आपको नई लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, डॉक्टर के पास से पुरानी सिरिंज ले लेना है ये। और इस तरीके से भर लेना है ऑयल इसमें। तो हमने ऑयल पहले भर लिया है इसमें। तो इसको हम इस तरीके से ऑयलिंग करेंगे इसकी। पहले इस साइड में डालेंगे टॉप गियर शाफ्ट पे, इस तरीके से लगा दिया है हमने इस पे। और अब आपके लिए आप पहिया चला लेना है इसका इस तरीके से, और चैन पे डालना है और पहिया चला के इसकी ऑयलिंग कर देना है। चैन पे डालना है और इस तरीके से ऑयलिंग कर देना है। और ऑयलिंग करने से चैन की आवाज़ बंद हो जाती है। और एक बार आपको पहिए चला के फिर दिखाते हैं। अब इसमें आवाज़ नहीं है, बिल्कुल एकदम स्मूथ तरीके से चल रही है। और इसकी ऑयलिंग करने के लिए आपके पास अगर ऑयल कुप्पी हो तो उससे कर सकते हैं, और कुप्पी नहीं हो तो इस तरीके से ये ले सकते हैं सिरिंज पुरानी, और ऑयलिंग कर सकते हैं इसकी, और चैन की आवाज़ बंद हो जाएगी। और ये आवाज़ तब आती है जब चैन सूखी चलती है और ऑयलिंग नहीं होती है चैन पे, तो इस तरीके से आवाज़ आती है। और इस तरीके से ऑयलिंग इस पर हो जाएगी तो आवाज़ आना बंद हो जाएगी। तो जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।